जियो, बहुत मजा आ रहा है मालिक। हाँ मुंडी उठाओ जल्दी। हाँ रखिए रखिए जल्दी। अरे बाप रे बाप, एकदम ठंडा ठंडा कूल कूल लग रहा है मालिक। क्या मर्दे, मेन पॉइंट बचा के लग रहा है जैसे कोनो हमरा बॉडी में एसी फिट कर दिया है। अच्छा से ढक दीजिए मालिक, अब हम सीधे गर्मी के बादे उठेंगे। भयंकर गर्मी के कारण 3 दोस्तों की दर्दनाक मौत हो गई। ये देखिए कैसे बेचारा सब टंगड़ी चियार के मरल है। तो चलिए जल्दी से इनको जमीन में गाड़ देते हैं, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। अरे साला हम अभी जिंदा हैं, भाग रहे हैं, भाग 6 नंबर के गेट ठोक के।